ये सभी मुर्गे यहाँ पर सो रहे थे। तभी एक मुर्गा चुपके से उठता है और धीरे से जाकर घड़ी के अलार्म को बंद कर देता है। फिर वो खुद चुपके से खाना खाने के लिए जाकर दरवाजा खोलता है, लेकिन तभी सारे मुर्गे भाग कर जाते हैं और सारा खाना खत्म करके तुरंत वापस आ जाते हैं और आराम से सोने लगते हैं। फिर मुर्गा बाहर जाकर एक कीड़े को पकड़ता है और उसे खाने जाता है, लेकिन तभी एक दूसरा मुर्गा आकर उसे खा देखो, जाता ये है एक और फिर मुर्गा उसे इन खिस सभी करके मुर्गे वहां से के चल कारण जाता है। कितना फिर मुर्गा एक परेशान है, मशीन ना तो लेकर उसको जमीन खाने में को कीड़े मिलता को और ना ढूंढने ही लगता पीने है को। तो और क्या अलार्म यही बजते ही आगे वो तक तुरंत चलता बोर्ड रहेगा? से कीड़ा ये निकालने देखने की के लिए कोशिश लास्ट तक करने जरूर लगता है। देखें। तभी वो चैनल को भागकर पानी सब्सक्राइब का और पाइप वीडियो को लाता है लाइक और उसे कमेंट करके अंदर जरूर डालने जाना। लगता है, लेकिन तभी वो कीड़ा उस पाइप को उसी के नीचे लगा देता है, जिससे पानी आते ही वो हवा में उड़ने लगता है। फिर कीड़ा कुछ देर बाद पानी को बंद कर देता है, जिससे मुर्गा बहुत खुश होने लगता है, लेकिन तभी वो जोर से जमीन पर गिर जाता है। फिर कीड़ा दोबारा से उस पर पानी डालकर अंदर घुस जाता है, जिसके बाद वो मुर्गा बिल में हाथ डालकर उसे पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो कीड़ा उसकी उंगली को कलर से एक कीड़े जैसा बना देता है। फिर वो बाहर निकलकर उसे एक हथौड़ा देकर उसे मारने के लिए कहता है, जिसे वो अपनी ही उंगली पर मार देता है और फिर चिल्लाता हुआ वहां